दोस्तों यहाँ पर एक गरीब लड़का और उसकी मम्मी बैठे होते हैं। ये लड़का कुछ खा रहा होता है, इसे बहुत ही भूख लग रही होती है, लेकिन इससे इसकी भूख नहीं मिलती है। यहाँ से एक लड़का जाता है, उसका पर्स यहाँ पर नीचे गिर जाता है। ये गरीब लड़का उसका पर्स उठा लेता है, लेकिन इसकी मम्मा बोलती है हमें इनके पैसे नहीं लेने चाहिए, उनको वापस दे के आओ। तो ये लड़का यहाँ उदास होकर उनको पैसे वापस देने जाता है। ये बोलते हैं कि भैया आपके पैसे गिर गए थे, ये पैसे इनको देता है। तो ये लड़का बहुत ही खुश हो जाता है, क्योंकि इसके सारे पैसे सभी सेफ होते हैं और इस लड़के ने कुछ भी नहीं लिया होता। ये लड़का यहाँ से चला जाता है। जब ये लड़का इसके घर पर आकर चॉकलेट खाने की कोशिश करता है तो इसको वो लड़का याद आ जाता है जो कि वहाँ पर भूखा बैठा होता है। तो ये लड़का जल्दी से जाता है और उन सभी को खाना दे के आता है। ये देखकर वो भूखा लड़का बहुत ही खुश हो जाता है और उसकी मम्मी भी और दोनों खाना खाने लगते हैं। वो बहुत दिन से भूखे थे और वो मदद करने वाला लड़का यहाँ से चला जाता है और उसको भी खुशी मिल जाती है।